उर्दू टीचर के मज्जत अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम बात करेंगे शायरी सलाम के हवाले से सलाम उस नजम को कहते हैं जिसमें नवास रसूल हजरत इमाम हुसैन के फजाइल बड़ी मोहब्बत के साथ बयाँ किए जाते हैं और इसके साथ मसाइब का जिक्र भी इंतहाई दर्दमंदी के साथ किया जाता है जो सान करबला में इमाम हुसैन रजील्ला और उनके अजीज व अकारीब को पेश आए जैसा कि हम जानते हैं कि मरसिया में भी नवासे रसूल के फजाइल बड़ी मोहब्बत अकीदत के साथ बयान किए जाते हैं और साना है करबला में पेश आने वाले मसाहब का बयान दर्दमंदी से किया जाता है लेकिन इसके बावजूद सलाम और मरसिया में काफी हद तक फर्क पाया जाता है मरसिया में फनी क्यूद जैसे चेहरा सरापा رخصت वगैरह की पाबंदी लाजमी है जबकि सलाम में ये लचक मौजूद है कि इसमें इन अज्जा को रवा रखा जाए Sí. <coughs> या न रखा जाए इसके मिजाज पर इसका कोई असर नहीं पड़ता दूसरी बात यह है कि मरसिया मुसदस की हियत में लिखा जाता है जबकि सलाम गजल की हियत में लिखा जाता है मरसिये के बरक्स सलाम में तसलसल की बजाय कैफियत को उभारा जाता है सलाम की सिंफ की रिवायत और इरत की बात की जाए तो सलाम लिखने की रिवायत में जमीर और खाली के बाद जिन शरा ने शहरत हासिल की वो मीर अनीस और मिर्जा दबीर हैं उनके बाद नजम अफंदी जोश मलीह आबादी हफीज जलंदरी सैयद आल रिजा डॉक्टर सफदर हुसैन जमील मजहरी वगैरह अहम नाम हैं उनके बाद करीब करीब हर शायर ने नात के साथ साथ सलाम में भी तबाह आजमायी की है इन में अहमद नदीम कासमी जमीर जाफरी वजीर आगा फारी बुखारी मोहसिन एहसान सलीम कोसर मुजफ्फर वारिसी रश्क तुराबी हफीज ताइब हसन रिजवी और अनवर सदीद मारूफ नाम हमारे सामने आते हैं आज़ाद नजम की सूरत में भी सलाम कहे गए हैं। आजाद नजम में जिन शुरा ने खूबसूरत सलाम कहे हैं उनमें चंद नाम आरिफ मतीन किश्वर नहीद गुलाम जिलानी मुमताज़ आरिफ शुकेब जलाली समीना गुल शाही नाजली रशीद तुरबी अब्बास ताबिश फरहत अब्बास शाह वगैरह शामिल हैं